न्यूज़ अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। पिछले कुछ समय से देश में ट्रेन हादसे थमने का नाम नहीं ले रही। उत्तर प्रदेश के सोनभद्र में गुरुवार सुबह एक और रेल हादसा हुआ। शक्तिपुंज एक्सप्रेस के 7 डिब्बे पटरी से उतर गए हैं। ट्रेन हावड़ा से जबलपुर जा रही थी। यह हादसा उत्तर प्रदेश के सोनभद्र में ओबरा के पास हुआ। अभी तक किसी के हताहत होने की खबर नहीं है। पीयूष गोयल के रेल मंत्री का पद संभालने के बाद यह पहला रेल हादसा है। पिछले कुछ दिनों से हुई लगातार रेल हादसा से चिंतित होकर सुरेश प्रभु ने रेल मंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया था। हादसे की तस्वीर देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि यह घटना कितनी बड़ी हो सकती थी। मौके पर पहुंचे अधिकारियों ने देखा पटरियां पूरी तरह से टूटी हुई है। पटरियों के कई टुकड़े बिखरे हुए हैं। आपको बता दें, हाल ही में महाराष्ट्र में भी रेल हादसा हुआ था, जहां नागपुर मुंबई दुरंतो एक्सप्रेस का इंजन और 9 डिब्बे पटरी से उतर गए थे। इस ट्रेन में कुल 18 डिब्बे थे। यह दुर्घटना उस समय हुई जब अधिकतर यात्री सो रहे थे। जनगण.in की रिपोर्ट।